मिस्टर दीप प्लीज़ पिकअप द कॉल। दीप जी, कोई आपको याद कर रहा है, आपसे बहुत ज़रूरी काम है तो आपके पास कॉल लगाया है। प्लीज़ पिकअप द कॉल दीप जी। दीप जी, किसी ने आपको दिल से कॉल लगाया है। अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो प्लीज़ कॉल उठाएं और बात करें। मिस्टर दीप प्लीज़ पिकअप द कॉल। दीप जी, कोई आपको याद कर रहा है, प्लीज़ कॉल उठाकर बात करें। मिस्टर दीप प्लीज़ पिकअप द कॉल।